ऑनलाइन टाइपिंग करना बहुत ही आसान होता है। जैसे आप ऑफलाइन टाइपिंग करते हैं उसी प्रकार से ऑनलाइन टाइपिंग होता है। तो ऑनलाइन टाइपिंग करने के लिए आपको मैं वेबसाइट बताऊंगा और वहां पर ऐसे कई सारे ऑप्शंस बताऊंगा जहां पर आप हिंदी की प्रैक्टिस कर सकते हैं, इंग्लिश की प्रैक्टिस कर सकते हैं और भी बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं जिसके बारे में मैं बात करने वाला हूं इस वीडियो में। तो शुरुआत करते हैं आज का जो टॉपिक है उसको, और हम चलेंगे कंप्यूटर पर जहां पर हमको टाइपिंग टेस्ट के बारे में सीखना है। तो मैं हूं रंजन नकपुरे। हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है आपने तो सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ ही जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर देंगे और उसके बगल में जो नोटिफिकेशन होता है उसको आप दबा देंगे ऑल पे। तो उससे हमारे जब भी यूट्यूब पर नए नए वीडियो अपलोड होते हैं तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगा हमारे वीडियोस का कि हमने वीडियो अपलोड कर दिया है और आप ऐसे वीडियोस को देख सकेंगे। तो शुरुआत करते हैं आज का टॉपिक। ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट करने के लिए सबसे पहले हमको जाना होगा ब्राउज़र में। तो मैं यहाँ पर गूगल क्रोम ब्राउज़र खोल लेता हूँ और यहाँ पर ब्राउज़र ओपन होने के बाद सर्च करना है इंडिया टाइपिंग.com। तो ये आपको सर्च करना है अपने कंप्यूटर पर या लैपटॉप पर, जहाँ पर ये जो पहला लिंक मिल रहा है इसको हमको क्लिक करना है, इंडिया टाइपिंग। तो यहाँ पर जैसे हम क्लिक करते हैं तो इस प्रकार से हमारे सामने ओपन होता है वेबसाइट। यदि आपको कोई दिक्कत हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में ये लिंक दे दूंगा यूआरएल का, वहाँ पर भी आप क्लिक करके इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टाइपिंग टेस्ट, ये जो ऑप्शन है इस पर हमको जाना है और यहाँ हम जैसे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं यहाँ हिंदी टाइपिंग टेस्ट यदि देना चाहते हैं तो इसके लिए ये 6 ऑप्शन अवेलेबल है और यहाँ इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट है, यहाँ पर भी 3 ऑप्शन अवेलेबल है। साथ ही साथ यहाँ पर टाइपिंग सर्टिफिकेट जो है उसको आप प्रिंट कर सकते हो, वेरीफाई कर सकते हो और रैंकिंग देख सकते हो, जान सकते हो टाइपिंग के बारे में। तो शुरुआत करते हैं हिंदी टाइपिंग टेस्ट की, जहाँ पर आपको मिलने वाला है कृतिदेव या डेवलिश हिंदी टाइपिंग टेस्ट जो आप करना चाहते हैं। यदि आप यूनिकोड या मंगल में टाइपिंग करना चाहते हैं टेस्ट हिंदी में तो आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। कैरेक्टर टाइपिंग टेस्ट यदि हिंदी में देना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। टाइपिंग एग्जाम के हिसाब से यदि आप कृतिदेव हिंदी में टाइपिंग टेस्ट देना चाहते हैं तो आप इसको क्लिक करेंगे। यदि टाइपिंग एग्जाम रेमिंगटन जेल में देना चाहते हैं तो यहाँ पर रेमिंगटन जेल में भी आप दे सकते हैं टाइपिंग टेस्ट। यदि टाइपिंग टेस्ट इनक्रिप्ट हिंदी में देना चाहते हैं तो आपको इसको क्लिक करना होगा। अब हम शुरुआत करते हैं सबसे पहले कृतिदेव में टाइपिंग करने के लिए टेस्ट का। तो इस पर क्लिक करते हैं, जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से इंटरफेस होता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना नाम एंटर करना होगा। मैं यहाँ पर अपना नाम एंटर कर देता हूँ और उसके बाद में यहाँ पर सेलेक्ट टाइपिंग फॉर टेस्ट। तो यहाँ पर ड्यूरेशन है कि आप 1 मिनट का टेस्ट देना चाहते हैं, 2 मिनट का, 5 मिनट का, 10 मिनट का, 15 मिनट का या फ्री टाइम का। तो जो भी आपको टाइम सुटेबल लगता है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। शुरुआत में आपको करना चाहिए कि आप कम मिनट का टेस्ट दें, उसके बाद आप धीरे धीरे प्रैक्टिस करते जाएं और ये टाइम को आप बढ़ा सकते हैं। तो मैं फ़िलहाल मैं 1 मिनट का टाइपिंग टेस्ट दूंगा और सेलेक्ट पैसेज यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर वर्ड की लिमिट होगी जिसमें 200 वर्ड, 300 वर्ड, 500 वर्ड और 1000 वर्ड तक का पैसेज आपको मिल सकता है। तो जैसे मैं यहाँ पे शुरुआत में 200 वर्ड पैसेज का मैटर ले लेता हूँ और यहाँ पर स्टार्ट टाइपिंग पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये टाइपिंग टेस्ट कृतिदेव में होगा और जिसको मैं स्टार्ट टाइपिंग पर क्लिक करता हूँ। स्टार्ट टाइपिंग पर जैसे क्लिक करता हूँ तो आपका जो है टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। तो स्टार्ट टाइपिंग पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर ये आप देख सकते हैं मैटर है, इसको आपको यहाँ पर नीचे वाले बॉक्स में, नीचे वाले डब्बे में टाइपिंग करते जाना है। तो शुरुआत करते हैं।
तो आप देख सकते हैं जैसे यहाँ पर आपका टेस्ट समाप्त होता है तो यहाँ पर नेम लिखा हुआ आता है और ग्रास वर्ड पर मिनट की स्पीड दिखाई देगी, नेट वर्ड पर मिनट की स्पीड दिखाई देगी और एक्यूरेसी जो है यहाँ पर दिखाई देगी। यदि आपको लगता है कि आपको डबल से टेस्ट देना चाहिए और फिर से आप ट्राई कर सकते हैं तो उसके लिए आपको टेस्ट अगेन पर क्लिक करना होगा। तो इस प्रकार से ये हिंदी टाइपिंग टेस्ट के लिए ये ऑप्शन है, इसका आप है तो चाहें तो प्रैक्टिस कर सकते, बार बार कर सकते। उसी प्रकार से और भी सारे ऑप्शंस है, इनका आप उपयोग कर सकते हैं। ये बहुत काम का टेस्ट होता है ऑनलाइन पर। यहाँ पर हम एक बार रेमिंगटन जेल में टाइपिंग टेस्ट करके देखना चाहेंगे तो यहाँ पर भी आप इस टेस्ट को दे सकते हैं। अब यहाँ पर वापस से हमको उसी प्रकार से नाम लिखना होगा और टाइम लिखना होगा। तो टाइम में आप देख सकते हैं यहाँ पर ड्यूरेशन 1 मिनट से लेकर 30 मिनट तक का टेस्ट है। जो भी आपको लगता है वो आप टेस्ट यहाँ पर दे। मैं फ़िलहाल में 1 मिनट का टाइपिंग टेस्ट देना चाहूँगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं पैसेज में इस प्रकार से ये 103 टॉपिक्स दिए हुए हैं, जिस पर आप चाहें तो कोई भी आप टॉपिक सेलेक्ट कर सकते हैं और उसका टेस्ट दे सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर भारत शूद्र विरोधी नहीं है, इसको सेलेक्ट किया और इसको सबमिट को क्लिक करूँगा और टाइपिंग स्टार्ट करूँगा टेस्ट देना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहला डिलीट के लिए 0, बैक स्पेस के लिए 0 और लेफ्ट टाइम 0 0। यहाँ पर आपका जो भी आपने डिलीट बटन दबाया तो यहाँ शो हो जाएगा। बैक स्पेस यदि दिया हुआ है कीबोर्ड से तो वो प्रदर्शित होगा और कितना टाइम आपका रिमेनिंग यानी बचा है टेस्ट के लिए वो यहाँ पर शो होगा यदि आप टाइपिंग टेस्ट दे रहे हैं उस समय। तो यहाँ पर नीचे में एक ऑप्शन दिया हुआ है जहाँ पर बैक स्पेस इनेबल है और डिसेबल। यदि आप चाहें तो डिसेबल भी कर सकते हैं। यहाँ पर हाईलाइट और ऑटो स्क्रॉल भी दिया हुआ है कि यदि आप टाइपिंग करते जा रहे हैं तो वो यहाँ पर दिखाई देगा क्या क्या चल रहा है, कहाँ तक आपने टाइपिंग कर ली। यदि आप उसको नहीं दिखाना चाहते, नहीं शो करना चाहते तो आप डिसेबल पर क्लिक कर सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पे सेटिंग को डिफ़ॉल्ट जो भी है वो रहने देता हूँ और स्टार्ट टाइपिंग पर मैं क्लिक करता हूँ। तो जैसे मैं टाइपिंग स्टार्ट करूँगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काउंटडाउन चालू हो गया है। तो जिस प्रकार से आप देख सकते हैं टाइपिंग कंप्लीट होने के बाद यहाँ पर रिजल्ट शो होता है, जहाँ पर आपका जो टाइम है वो दिखा रहा है और बैक स्पेस आपने एक बार प्रेस किया है वो दिखाई दे रहा है। रॉन्ग वर्ड कितने हैं वो दिखाई दे रहा है और टोटल वर्ड एरर कितनी है इस पैसेज में वो दिखाई दे रहा है और राइट वर्ड कितने वो दिखाई दे रहा है। साथ ही साथ नेट WPM यहाँ पर शो होगी और एक्यूरेसी कितना है आपका टाइपिंग स्पीड में वो सारा दिखाई देगा। और उसके साथ ही साथ आपने यदि रॉन्ग वर्ड टाइप किया हुआ है तो वो आपको यहाँ पर नीचे में शो होगा। यदि आप चाहते हैं कि इस टाइपिंग टेस्ट को आप डबल से देना चाहते हैं तो टेक टेस्ट अगेन इस पर क्लिक करेंगे तो वापस से आप नए पैराग्राफ के लिए टेस्ट चालू कर सकते हैं। अब यहाँ पर हमने 2 प्रकार का टाइपिंग टेस्ट दिया है और
अब हम चाहते हैं कि हमको इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट देना है, तो उसी प्रकार से आपको इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट के लिए भी अप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पर हम एक बार इंग्लिश के लिए देख लेते हैं किस प्रकार से हमको टेस्ट देना है। तो यहाँ पर वापस से हमको वही नाम लिखना है, और नाम लिखने के बाद में यहाँ पर हमको टाइम ड्यूरेशन लेना है। तो यहाँ पर भी 1 मिनट से लेकर 30 मिनट तक का टाइम है टेस्ट देने के लिए। मैं फ़िलहाल में 1 मिनट का समय लूँगा टेस्ट देने के लिए। और यहाँ पर भी 100 प्रकार के टॉपिक्स दिए हुए हैं, जो भी आपको टॉपिक चूज़ करना है उसको आपको सेलेक्ट करना है और सबमिट पर क्लिक करना है और टेस्ट के लिए शुरुआत करना है। तो यहाँ पर जैसे हम टाइपिंग टेस्ट के लिए शुरुआत करते हैं तो उसी प्रकार से ऑप्शन हमको देखने में मिल जाते हैं। यहाँ पर हमको शुरुआत करते हैं टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कंप्लीट रिजल्ट आपके सामने प्रदर्शित होगा, जहाँ पर राइट वर्ड 53 दिखाई दे रहा है और रॉन्ग वर्ड 1 और टोटल की प्रेस इतने बार हमने की है। और नेट WPM जो है 57.60 यहाँ पर शो हो रही है। एक्यूरेसी में भले यहाँ पर 0% शो हो रही है। और यहाँ पर टाइपिंग जो है रॉन्ग हुआ है वो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो भी आपने गलती की है तो वो आपको शो होगी और साथ ही साथ कंप्लीट इस प्रकार से रिजल्ट देगा। तो यदि आप चाहते हैं कि इसी प्रकार से और भी टेस्ट मुझे देना है तो टेस्ट अगेन पर क्लिक कर सकते हैं, या आप चाहते हैं कि यहाँ से और भी कोई दूसरी लिपि में टेस्ट देना चाहते हैं तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। और उसी प्रकार से ये जो ऑप्शन है, जब यदि आपका कंप्लीट हो जाता है टेस्ट तो आप यहाँ से उस सर्टिफिकेट को प्रिंट भी कर सकते हैं और वेरीफाई कर सकते हैं सर्टिफिकेट को। यदि आप चाहे तो अच्छी आपका रैंकिंग हो तो आप इस पर यदि चेक करेंगे तो आपकी रैंकिंग भी शो होगी जब आपका प्रैक्टिस बहुत अच्छे से हो चुका होगा। तो ये बहुत ही उपयोगी वेबसाइट है। इसके ऊपर आपको फोकस करके ज़रूर अधिक से अधिक स्पीड बढ़ाने की कोशिश करनी चाहिए। उसके साथ ही साथ यहाँ पर टाइपिंग ट्यूटर दिया हुआ है। ये तो बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल है टाइपिंग के लिए। तो कोशिश करें कि यहाँ से जो भी ऑप्शंस अवेलेबल है उनमें से अधिक अध्ययन करने की कोशिश करें, ताकि आपका जो टाइपिंग है या जो स्पीड है उसमें अच्छे से अच्छा और भी कर सकते हैं, सुधार ला सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे एक लाइक ज़रूर कर दें और अधिक से अधिक शेयर करें। हमारे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देंगे, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर देंगे। उससे होगा ये कि हमारा जब भी यूट्यूब पर नया नया वीडियो अपलोड होगा तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले आएगा और आप ऐसे वीडियोस को समय पर देख पाएंगे। तो आज के लिए बस खास इतना ही था। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।